तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल AR क्रिएटर सपोर्ट में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि साउंड इफेक्ट। आप भी फनी वीडियो बनाते हैं, आपको अगर साउंड इफेक्ट नहीं मिल पा रहा है, आप ढूंढते ढूंढते थक गए हो, साउंड इफेक्ट का आपको बहुत ज़रूरत है, साउंड इफेक्ट आपको अच्छे से लगाना नहीं आता है, तो सही वीडियो पे क्लिक किए हो। तो अभी मैं बताता हूँ कहाँ से साउंड इफेक्ट लेनी है। फनी साउंड इफेक्ट, फनी मेमेस कर सकते हैं, साउंड इफेक्ट कर सकते हैं, ये कहाँ से लेनी है मैं इसी वीडियो में दिखा रहा हूँ। मैं अपने वीडियो में भी डाल देता हूँ वो साउंड इफेक्ट। उस साउंड इफेक्ट को आपको स्क्रीन रिकॉर्ड कर लेनी है, यानी तो मैं इंस्टाग्राम में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना साउंड इफेक्ट। उसको लगाते कैसे हैं अपने वीडियो में, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, अगर आप कमेंट करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। रोम रोम भाइयों, रुको जरा, सबर करो। शाबाश बेटा। खत्म, बाय बाय, टाटा।